जी, तो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपना एक बजी ऑस्ट्रेलियन पैरट जो कि आज फ़ौत हो गया लड़ाई में, और ये फ़ीमेल थी और ये इसके एग्स पड़े हुए हैं। तो ये बहुत ही जनाब दुख वाली बात है कि अब इसके एग्स का क्या बनेगा। और ये देखें जी, ये इसकी लुक देखें, बहुत शदीद ज़ख्मी हुआ। तो पता नहीं कैसे अब ये फाइटिंग हुई, हमें तो पता भी नहीं चला। तो एक साइड पूरी ही इसकी रिमूव हो गई है, इतनी चोट लगी है। और बहुत ही दिल को कुछ हो रहा है यार, ये लड़ाई कैसे होगी। मुझे पता होता तो मैं छुड़वा देता, खैर मुझे पता ही नहीं चला, मैं सोया हुआ था। तो लेट्स सी।